पीसी बिल्ड करना चाहते हो पर पता नहीं कौन सा कंपोनेंट सेलेक्ट करना है, तो इस अकाउंट को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अब इस अकाउंट पर डेली एक शॉर्ट वीडियो जिसमें आपको कंप्यूटर का हर एक कंपोनेंट, प्रोसेसर, रैम, रोम, ग्राफिक कार्ड, पावर सप्लाई से लेकर सब कुछ डिटेल में बताऊंगा कि आपको अपने लिए पीसी बिल्ड करते वक्त कौन सा कंपोनेंट सेलेक्ट करना है। तो डेली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ शेयर कर दो जो भी अपने आप अपना खुद का पीसी बिल्ड करना चाहता है। तो मिलते हैं कल इस सीरीज़ की पहली वीडियो में।